यार वो क्या होगा अगर हम एक स्कूटर को रोड रोलर से कुचल दे तो बेचारे स्कूटर का क्या हाल होगा। सुनने में तो काफी ज्यादा खतरनाक लग रहा है, चलो अब देख भी लेते हैं। तो इसी खतरनाक से एक्सपेरिमेंट को किया है अपने मिस्टर इन हैकर ने। अब शुभकामनाएं देरी कैसी, लेकिन अपने दिलराज भैया आप सबसे कुछ कहना चाहते हैं और आपको उनकी बात पर जरूर माननी पड़ेगी। सीक्रेट मैं आपको बताता हूँ। जी हाँ गाइस, वो सीक्रेट ये है कि YouTube पर सब्सक्राइब करने के पैसे नहीं लगते, वो बिल्कुल फ्री है। जी हाँ गाइस, पता नहीं है क्या आपको? तो कर दो ना यार सब्सक्राइब। तो यार यहाँ पर तुम लोग देख ही सकते हो कि रोड रोलर स्कूटी का किस तरीके से भरता बना रहा है। ऐसा लगता है कि यहाँ पर कोई स्कूटी थी ही नहीं।